नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पे आप सबका स्वागत है। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलें और बगल में पड़े बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। आइए जानते हैं कोरोना काल में अगर सर्दी खांसी हो जाए तो उसे तुरंत कैसे ठीक करें। दोस्तों, जिन लोगों का इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है उन्हें सर्दी खांसी होने का खतरा ज़्यादा रहता है। ऐसे लोग बारिश के मौसम में ज़्यादा बीमार होते हैं क्योंकि इस समय तापमान घटता बढ़ता रहता है। वहीं कोरोना काल में सर्दी खांसी और फ्लू जैसी समस्याओं को हल्के में नहीं लिया जा रहा है। हल्की सी सर्दी खांसी होने पर तुरंत ध्यान दिया जा रहा है क्योंकि इस वक्त सेहत पर खास देने की ज़रूरत है। इसके बावजूद भी अगर सर्दी खांसी हो जाती है तो आप बिल्कुल भी ना घबराएं, बल्कि इन उपायों को अपनाकर आप तुरंत समस्याओं से निजात पाएं। देखिए दोस्तों, मौसम बदलने से सर्दी खांसी होना आम बात है। वहीं आपको बता दें कि जिन लोगों का इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है उन्हें सर्दी खांसी होने का ज़्यादा खतरा रहता है। ऐसे लोग बारिश के मौसम में ज़्यादा बीमार होते हैं क्योंकि इस समय तापमान घटता बढ़ता रहता है। वहीं कोरोना काल में सर्दी खांसी और फ्लू जैसी समस्याओं को हल्के में ना लें। हल्की सी सर्दी खांसी होने पर तुरंत ध्यान दें क्योंकि इस समय सेहत पर खास ध्यान देने की ज़रूरत है। इसके बावजूद भी अगर सर्दी खांसी हो जाती है तो आप बिल्कुल भी घबराएं नहीं, बल्कि इन उपायों को अपनाएं और तुरंत निजात पाएं। आइए बताते हैं आप लोगों को कुछ उपाय। जुकाम के दौरान जब आराम करें तो पीठ के बल फ्लैट ना लेटें। इससे कंजेक्शन नाक से गले की ओर चला जाता है, जिससे गले में खराश और खांसी होने लगती है। लेटे हुए खांसी आना काफ़ी असुविधाजनक होता है। ऐसे में आपको तकिए के सहारे सिर ऊंचा करके लेटना चाहिए। इससे म्यूकस आसानी से निकल जाता है। दोस्तों, यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन द्वारा किए गए अध्ययन की माने तो हल्की एक्सरसाइज करते रहने वालों में जुकाम की समस्या कम होती है। और यूएस नेशनल लाइब्रेरी ऑफ मेडिसिन के अनुसार एक्सरसाइज से फेफड़ों और श्वसन प्रणाली में मौजूद जर्म्स फ्लश आउट हो जाते हैं। दोस्तों, जुकाम के दौरान अगर गर्म सूप और रसम जैसे नमकीन पेय पदार्थ का सेवन किया जाए तो जुकाम में जल्दी राहत मिलता है। जुकाम में विटामिन सी लाभकारी होता है, लेकिन इसे दवा के रूप में न लेकर प्राकृतिक स्रोत यानी फल सब्जियों के माध्यम से लेना चाहिए। जिंक हमारी म्यूकोसल लाइनिंग को स्ट्रॉन्ग तो करता ही है, जिंक रिच फूड का नियमित सेवन करने की आदत भी फायदेमंद होती है। जब भी जुकाम हो, हाइजीन का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें। भोजन करने से पहले साबुन से हाथ धोएं। रिमोट कंट्रोल डोर नॉब और अन्य सरफेस कम से कम छुएं या उनकी सफाई का पूरा ध्यान दें। नमक मिले गुनगुने पानी से गरारे करना एक अच्छा उपाय है। इससे गले से तमाम नुकसानदायक बैक्टीरिया निकल जाते हैं। यह एक वायरल बीमारी है। ऐसे में आप गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच देसी घी और शहद मिलाकर पिएं। इससे आप सोने से पहले जरूर पिएं। दोस्तों, उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलें और बगल में पड़े बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मैं अगली वीडियो लाऊं तो आप तक जरूर पहुंचे। धन्यवाद।